हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग ऑल ऑफ यू। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, आज मैं नाइटिंगेल के सिमिलर वर्क लेकर के अपने यूट्यूब चैनल पर उपस्थित हूँ। तो फ्रेंड्स, यदि आप जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। मैं इसी तरह से अब मैं ट्रिक्स बना रही हूँ थोड़ा सभी राइटर्स के वर्क के, तो आपको इसी तरह से प्रोवाइड करती रहूँगी। चलिए फ्रेंड्स, देखते हैं सिमिलर वर्क इसके क्या है। तो आप लोग सब्सक्राइब कर लिए होंगे मेरे चैनल को, और जो लोग नए हैं तो कर लेंगे। और आप लाइक भी करिए और कमेंट बॉक्स में लिखकर भेजिए कि आपको वीडियो कैसी लगी। तो देखिए, ओड टू अ नाइटिंगल्स। ओड टू अ नाइटिंगल्स इज ए पोयम बाय जॉन कीट्स रिटेन इन 1819 में। फ्रेंड्स, जो कीट्स ने लिखे हैं, जो 1819 में पब्लिश हुई है यह। नेक्स्ट देखेंगे द नाइटिंगल। ओड टू अ नाइटिंगल कीट्स का है। द नाइटिंगल्स यष्टि फ्रेंड्स जो है ये कलर्जी का है। देखेंगे कन्वर्सेशन पोएम रिटेन बाय यष्टि कलर्जी इन 1798 में पब्लिश हुई है फ्रेंड्स। नेक्स्ट देखेंगे ओड ओ नाइटिंगल्स टू द नाइटिंगल्स। फ्रेंड्स, आई होप सभी लोग को पता होगा ये कि मिल्टन ने लिखे हुए हैं। उनका सोनेट है जो 1645 में पब्लिश हुआ था फ्रेंड्स। नेक्स्ट है कि यहाँ पर है नाइटिंगल्स, बस यस लग गया नाइटिंगल्स फ्रेंड्स। एक में तो ओड टू लगा हुआ है, यहाँ पर द लगा हुआ है, डिफर थोड़ा सा, यहाँ पे ओ लगा है या टू द लगा है, यहाँ पे ओनली वन नाइटिंगल्स है फ्रेंड्स। तो नाइटिंगल्स इज रिटेन रॉबर्ट ब्रड्स पब्लिश 1899 में फ्रेंड्स। यहाँ पर शॉर्ट में लिखे हुए हैं, सीरियल असेंडिंग ऑर्डर्स में लिखे हैं। जॉन मिल्टन ने लिखा था पहले सबसे कि वो नाइटिंगल्स या टू द नाइटिंगल्स 1645 में पब्लिश हुआ था। एस टी कलर्स ने लिखा था कि द नाइटिंगल्स 1798 में। इसके बाद लिखा जॉन कीट्स ने ओड टू अ नाइटिंगल्स 1819 में। फिर रॉबर्ट सबसे लास्ट में लिखा था फ्रेंड्स की नाइटिंगल्स 1899। फ्रेंड्स, जो ये 1899 है, आई मीन कन्फ्यूज्ड फ्रेंड्स। आई होप कि आप लोग नेट पे सर्च कर लेंगे कि इसका जो स्पष्ट करेक्ट आंसर क्या होगा। आप मुझे बताएंगे कमेंट बॉक्स में लिख करके। प्लीज टू रिटर्न एंड सेंड टू मी फ्रेंड्स। हैव नाइस डे यू, ऑल ऑफ यू।